हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में स्वागत है। आज मैं खेलने जा रहा हूँ कार रेसिंग गेम्स। आइए खेलते हैं और देख लो मेरा कार कलेक्शन। सिर्फ मेरा एक ही कार है जो ये है, जिसकी नेम है मस्टैंग। शायद नहीं, मस्टैंग तो नहीं है। ये देखो, ये शायद मस्टैंग है। कितना मस्त मस्त कार है, ये भी देखो यो। और दिखा रहा हूँ आप लोगों को कार। ये देखो, मुझे एक भी कार पसंद नहीं आया। अभी ये देख लेता हूँ। ये भाई पसंद है। इसका नेम है बुगाटी शेरोन। बुगाटी कितना कूल है ना। बुगाटी देखो ना ब्रो, यो बुगाटी। ये देखो, ये इतना भी अच्छा नहीं लगा। बुगाटी से तो अच्छा लगेगा ना। और ये देखो, जीप मिला हमें 4x4। यो सबसे अच्छा ये लगा मुझे। लैम्बोर्गिनी जैसा, लैम्बोर्गिनी है शायद ये। अभी स्टार्ट करते हैं। अब भाई औकात से बाहर है। प्ले नाउ, प्ले करते हैं गेम। भाई क्यों आ रहा है यार, ऐसा नहीं जा सकता। जल्दी जल्दी, ये रहा मेरा। अब रेड भी कर सकते हैं। रुको देखता हूँ। कलर्स नहीं है मेरे पास इतना पैसा। ऑयल डेमो तो देखा सकता था ना। कोई भी अपग्रेड नहीं करूँगा, अभी खेलते हैं। ऑन वे। लेवल कंप्लीट कर पाऊंगा क्या? कितना लेवल तक जा सकता हूँ? बच गया मैं तो। एंडिंग टाइम में यार मर गया मैं तो। कर लेता हूँ। अभी फिर से लेवल 1 इस बार तो करके दिखाएंगे। एक बार मूव हो रहा है। इसके ऊपर तो जाना है। अभी देखो, मारने में वो नेक्स्ट लेवल है। वाह, अभी मैं मरने वाला है। मरने बाद बट मारा नहीं जा रहा।
हाईएस्ट में लेवल 4 गया। इस सेकंड में बहुत ज़्यादा जाना। मत जाना इतना ये ट्रक देखने में भी इतना डेंजर लगता है। तो मारूंगा। और न्यू रिकॉर्ड। अभी और एक बार खेलते हैं। चलिए इस बार तो जाएंगे ही भाई। 10 तक तो जाना है। 10 मेरा लक्ष्य है 10। चाहिए इसके आगे नहीं जाएंगे। स्टार्ट 10 तक तो जाएंगे। और एक कार इस बार मेरा हमने इतना रुपया कमाया है। और एक बार खेलते हैं लास्ट के कर। इस बार कर देना। इस बार नहीं हुआ तो मैच कार भी लेना है। कर लेना है भाई।
चलिए फिर से खेलते हैं। इस बार तो जाना है। ये भी उल्टा है। ये कैसे खटिया। नो नो, फिर से रिस्टार्ट करते हैं। ये हुआ नहीं था, अभी खेलेंगे। अभी खेलते हैं और जीतते हैं। स्लोली स्लोली करेंगे। इस बार तो जाना है। मर गया मैंने। कोई बात नहीं, ऐसे भी मर गए, अभी मुझे पता चला। यार और नहीं लूँगा इस और ऐसे ही वीडियो ख़त्म होता है। यहाँ पर स्कैनर है, कोई डोनेट करना चाहता है तो कर सकता है। नेक्स्ट टाइम हम और भी खेले तो कमेंट कर देना। अभी के लिए इतना ही काफ़ी है। बाय बाय।